असलम नाज्रीन हकीम खुरम शजात मलिक आपसे मुखातिब है नाजीन जैसा कि हम तारीख़ तब के हवाले से एक सिलसिला चला रहे हैं तो आज हम बात करेंगे एसक्लीस के हवाले से जो एक यूनानी हकीम था जिसके मुजस्मे बना के जिसके बुत बना के यूनानी पूजा किया करते थे और उसे शफ़ा कहते थे दो सौ तिरानवे कबल मसीह में बाकायदा तौर पर एसक्ल के नाम से मंदिर तमीर किए गए और उन मंदिरों में लोग मरीज़ ले कर आते और उसे शफा खाने का नाम दिया, दिया गया था तो शफा में मरीज़ ले कर आया जाता और वहाँ पर उसे ख्वाब में देवी देवता नज़र आते और उसे इलाज बताते वो अपनी ख़्वाब वहाँ के पुजारी को सुनाता और वो उसकी तबीर बता के उसका इलाज तजवीज़ किया करते थे तो ये एक सिलसिला चलता रहा इसे एसक्रब्यूस अव्वल कहा जाता था लेकिन तारीख़ में इसकिलुस दयम ने ज़्यादा शोहरत हासिल की जिसके बारे में कहा जाता है कि वो हज़रत अदरी का शागिर्द था और बाकायदा तौर पर हुकमा का जदमजद हज़रतरी को माना गया क्योंकि इसकलूस अव्वल को लोगों ने एक देवता ख़्याल किया उसके बुत बना के उसकी पूजा शुरू कर दी तो वो एक हकीम का दर्जा ना पा सका एक तबीब का दर्जा ना पा सका वह एक देवता का दर्जा पा गया तो हजरत हज़रतदरी को बाकायदा पहला तबीब माना गया तारीख़ ने पहला तबीब मानती है और हज़रत अदरी का शगिर ऐसक्लीस था जिसे एसक्ल्यूस दो कहा जाता है एसक्लिब्यूस के पास कुछ ऐसे मरीज़ों को लाया गया जो ला इलाज ख्याल कर लिए गए थे एसक्ब्यूस ने उनका इलाज किया वो सेहतमंद हो गए यूँ एसक्स का चर्चा पूरे मुल्क में फैल गया शायरों ने उसकी शान में कसीदे कहे लोगों ने उस पर नजराने पेश किए लेकिन असकली ब्यूस को एक अवतार समझता था एक खुदाई सलाहियत समझता था वो चाहता था कि हिकमत को आम नहीं होना चाहिए तबीब जब तक ख़ास है तब तक उसकी इज़्ज़त है क़दर है मंजलत है जैसे ही इल्म तिब आम होगा तबीब की कदर ख़त्म हो जाएगी यही वजह थी कि असली ब्यूस ने अपने ख़ानदान में ये वसीयत की कि ये इलम आपने आगे किसी को नहीं सिखाना वो अपने ख़ानदान में से एक फ़र्द का इंतब करते जो उन्हें सबसे से होनहार लगता और उसको आगे सिखाया जाता इसी तरह वो अगली नस्ल में एक शख्स को सिखा देता सभी इससे आशना नहीं थे सभी को नहीं सिखाया जाता था तो वो एक ख़ानदान में एक फ़र्द चलता आ रहा था और इस तरह कई नस्लों तक चलता रहा असली ब्यूस ही की नसल में फिर एक हकीम पैदा हुआ जिसका नाम हकीम बकर था हकीम बकरत ने यह महसूस किया कि इल्म तिब को आम होना चाहिए इस तरह तो इल्म तिब दुनिया से ख़त्म हो जाएगा ज़िंदगी और मौत का तो पता नहीं लेकिन अगर जिस शख्स के पास ये इलम है वो भी तक उसने किसी आगे दूसरे को नहीं सिखाया और उसको मौत ने आन घेरा तो ये इल्म वहाँ पे ही ख़त्म हो जाएगा सो so, एस्क्यूस में से पहला फर्द हकीम बकर था जिसने ये इलम बाकायदा तौर पर लिखा इसकी किताबें बनाई और इसे लोगों में तकसीम किया और बाकायदा शागिर्दी का आगाज़ किया और लोगों को मदऊ किया कि मेरे पास आओ मैं आपको यह इलम सिखाता हूँ यह एज़ाज़ हकीम बकर के नाम है कि उसने इल्म तिब को आम किया वरना शायद आज हम तिब पर बात ही ना कर रहे होते और इस इल्म का वजूद ही ना होता